तो गाइस यार इसको खा के अभी सोते हैं। तो गाइस यार अपन रात में यही सोए नीचे, यहाँ भाई लोग टहल रहे हैं, देख सकते हैं। देखो करण नंगरा सोया था, हम लोग उसको बनाए पाया, क्या है मकान मालिक लोग आ गए तो गलत समझेंगे। और गाइस इधर से आपको दिखाता हूँ, बताओ उधर से जूम मार के चल लेता हूँ यहाँ पर भाई। और तू ऊपर बोला मत कर, वो दूर से यहाँ कूद भी देगा। तो गाइस यार देख सकते हैं आपको मैंने जैसे कि दिखाया, वो देखो वो दिख रहा है अपना, यहाँ से नहीं दिख रहा होगा आपको, जूम करके मैं दिखाया। तो गाइस हम लोग किस्मत वाले गाइस, सुबह होते ही उसका दर्शन हो चुका है, वहाँ से यही से हो चुका है। अभी वहाँ जाके फाइनली अभी दर्शन करेंगे, नहा रहे सब भाई लोग और फिर नहा के चलते हैं गाइस। इस साइड का लोकेशन देखो यार, इधर रायपुर में भाई इतना शांति नहीं रहता जितना यहाँ है। एक चीज देखा मैं, दिखाता हूँ गाइस आपको, देख सकते हैं गाइस। भाई इधर का पेड़ पौधा का मुझे बीएसपी जैसा लुक देता है भाई। बीएसपी में है तो होता है ना सिविल लाइन, पूरा बहुत शांति है गाइस। तो चलो गाइस नीचे जाते हैं, फिर बाकी बातें नहा के बात करते हैं। तो गाइस यार सब नहा डरे भाई मना, अभी जा रहे निखिल भाई के घर, और जूता उधर सब रखेंगे, फिर पैदल जाएंगे गाइस। उसके बाद आएंगे, फिर उसके बाद सब बैग लोग को पकड़ के वापस रेलवे स्टेशन। तो पहले जाते हैं गाइस, चलो। तो गाइस यार देख सकते हैं, चलो बाबू अंदर चलो, देख के कहाँ ऊपर ये नीचे पताल भैरवी माता की जय, काली माता की जय। माता होता है। तो गाइस यार फाइनली आ चुके अपन, देख सकते हैं नंदी देवता को, यहाँ से क्लियर दिख रहा है हमारा महादेव। और अभी यहाँ से दर्शन करके अंदर जाएंगे, और यहीं पर ये धो रहे हैं भाई लोग। मंदिर पताल नगरी, वहाँ गए। सॉरी गाइस, वहाँ अपन अपने कामों में इतना व्यस्त हो गए, मतलब मम्मी को वीडियो कॉल करना, मतलब सबको किया रहा है। तो भाई भले हम बच्चे, लेकिन दिखा जो रहे वो तो भगवान ही है। यहाँ पर से ये अपना माता का एक पूड़िया ले आए प्रसाद। तो गाइस यार भाई का घर इस साइड है, अपन और 2-4 फोटो लिए होंगे गाइस, उसको मैं ऐड कर दूंगा इसमें, कोई दिक्कत नहीं है। अभी भाई के घर चलेंगे, आपको नहीं दिखाऊंगा, नहीं तो आप भी भाई के घर रुकने के लिए आ जाएंगे गाइस।
और बताओ पप्पू, बढ़िया पप्पू, मज़ा आया सफ़र आपको? बहुत मजा आया। अभी पहुँचे नहीं, फिर भी पूछना हमारा एक नंबर मजा आया। मज़ा आया। तो हमारी वो ये राजनांदगांव। एक चीज़ देखो कि अगर आप मत हेरी बेरी यदि होती जा रहा तो बहुत ज़्यादा ट्रेन में खर्चा हो जाए। हमारे रायपुर में 50 रुपये मान और इतनी जात हम तो 55 रुपये में, दोनों में तो 50 रुपये में गए। और फिर राजनांदगांव मतलब 30 या 32 किलोमीटर आगे भी पीछे भी, मतलब 78 किलोमीटर या कुछ समथिंग, बहुत हैवी रेट पड़ी समझ लो यार। ठीक है, अगर लंबा सफ़र करना है तो फिर ट्रेन से करो, यही एक बार करना है तो फिर भाई बस ही ठीक है यार। कई जगह थोड़ा तो घर के आसपास वाला स्टेशन नहीं छोड़ी, पूरा खाली यार पूरा। अब यही नवरात्रि समय आते हो तो जेब मच जाए जाती सभी। जाना चाहिए हमारी वही उम्र में, बहुत कुछ सीखे मिलते, बहुत कुछ। कैसे का जाल भाई? मुँह नहीं दिख रहा है मेरा। नहीं दिख रहा है ये देखो।